ये ट्यागो गाड़ी है और इसकी अल्टरनेटर की पुली एकदम वहाँ से हट के अपनी पोजीशन छोड़ के आगे आ गई है। तो ये काफ़ी आवाज़ कर रही थी, तो इसका पुली एकदम ब्रेक ही हो गई थी। तो इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये आप देखो, तो ये वही पानी टाइम पीरियड के हिसाब से ये टूट फूट जाती हैं। तो इसमें नई हमने पुली लगा दी है। और एक और बलेनो है, उसमें भी सेम प्रॉब्लम है लेकिन थोड़ी अलग है। इसकी पुली ख़राब नहीं हुई, इसके अंदर के जो बैरिंग है वो आवाज़ कर रहे हैं। गाड़ी पानी में गई थी तो अंदर 2 बैरिंग लगे होते हैं अल्टरनेटर में, वो बैरिंग चेंज होंगे इसके। और जो वो है ट्यागो, उसका वो अल्टरनेटर का आगे का पुली चेंज होगी, उसके अंदर के बैरिंग वो ठीक है। तो ये अभी रिप्लेस कर देंगे, दोनों की साउंड नॉर्मल हो जाएगी।